Hello children, today we will learn new chapter, that is a poem Snowball. Okay, in our syllabus I will tell you, a cycle race and swing was in first term, and in second term chapter number 3, Reha's birthday, we have finished. Okay, and 2-3 exercises are there that no need to do. Okay, already so many exercises are there, so that much you learn. Reha's birthday chapter we have completed. Okay, humne Reha's birthday chapter complete kar diya. Next chapter is in your book 4, Springtime and Catching Fish. That 4 Springtime और Catching Fish will not come in exam. ये दोनों नहीं है syllabus में. Next is we are going to start Snowball. Okay. This already when we made before this this corona and all this lockdown and all, we have made syllabus. Me and next class one A I am teaching you English, to 1B teacher we discussed syllabus and we had reduced the portion. Okay, already we had decided we will teach this much chapters only. I will tell you what are the chapters this time. We have 4 chapters this time, Reha's birthday 3 and 6 Snowball, and Rick goes to the market, and a road trip. That means 3, 6, 7 and 10. Only these 4 chapters this time we have second term. Okay, so this is not because of this corona and all we didn't reduce your syllabus, but already we had decided only these 4 chapters you will learn in class 1. Okay, because so many chapters are there and you are in class 1, you cannot learn all these chapters together. सारा चैप्टर्स एक साथ नहीं हो पाएगा क्लास 1 बच्चों को. देन ऑलरेडी हमने जो सिलेबस जब बनाया था, हमने ऑलरेडी ये सारा सिलेबस 4 लेसन ही हमने इंक्लूड करवाया है. ठीक है, सो टुडे वी विल स्टार्ट आर न्यू चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 6, स्नोबॉल. दैट्स अ पोम रिटन बाय शेल सिल्वरस्टीन. ओके, सो वॉट इज दिस poem about? Have you ever seen or played with snow? Read about a boy who makes a snowball. What is snow? Snow, that is barf ko snow. You can see, I don't know this exact word of this snow. I think him aisa kuch hai. I think I am not sure, but I will make you understand what is snow. When जो बर्फ गिर जाता है वो उसको जो छोटा जो जैसे कि क्या किसका जैसा बारिश जैसा जो बूंद है वो जो स्नो का क्या बोलते हैं उसको जो बर्फ का जो ड्रॉप को स्नो कहता है. ठीक है, स्नो जब ऐसे ठंडी जगह में हम जब जाएंगे तो आपको पता चले, मतलब उधर बहुत ज़्यादा स्नो गिर गया, ऐसे सुना होगा आपने, जो देखा भी होगा. तो जो बर्फ़ जो गिर जाता है उसको स्नो है. ठीक है, स्नो कहता है जो उसका ड्रॉप्स को. ठीक है, सो हैव यू एवर सीन और प्लेड विथ स्नो? आपने कभी स्नो से जो खेला है और कभी देखा है? ही द रीड अबाउट अ बॉय हु मेक्स अ स्नोबॉल. स्नो से एक बॉल बनाया एक लड़का, एक बॉय. दिस पॉम. ओके, इन दिस पॉम वी विल लर्न अबाउट अ बॉय. वन बॉय ही मेड अ स्नोबॉल. उसने एक स्नोबॉल बनाया. ओके, सो प्लीज लिसन. हाँ, वेरी स्मॉल वेरी शॉर्ट पॉम इज दिस, वेरी ईजी. So please listen carefully.
आई मेड माई सेल्फ अ स्नोबॉल. मैंने आई मेड मीन्स मैंने बनाया. माई सेल्फ मीन्स खुद. अ स्नोबॉल, एक स्नो से एक बॉल बनाया. जो स्नो, ये बॉय इस पॉम का में एक बॉय है, उसने एक स्नो सारा मिला के उसने एक बॉल बनाया. As perfect as could be, as perfect, perfect means as good, मतलब बहुत सही बनाया उसने. as could be, कितना एक बॉल, एक स्नोबॉल कितना गुड हो सकता है, कितना सही हो सकता है, उतना अच्छा मैंने एक स्नोबॉल बनाया. I thought means मैंने सोचा. I would keep it as a pet, उसने क्या सोचा, इस जो ये पॉम में एक लड़का है, उस लड़के ने जो स्नो से बर्फ से एक बॉल बनाया और उसने वो बोल रहा है कि as perfect as could be, इतना परफेक्ट था, कितना वो परफेक्ट हो सकता है, कितना वो अच्छा हो सकता है, उतना अच्छा मैंने बनाया. आई थॉट, मैंने सोचा. मैं ये लड़का, लड़के ने सोचा. I would keep it as a pet. मैं इसको keep मतलब रखूँगा as a pet. Pet means क्या होता है, what's the meaning of a pet? Pet, this pet animals. We can, many of you have pet animals. Means we keep some animals or birds as pets. जो हमारा घर में रखता है. Because we some people love animals. Birds, then what they will do, they will keep these animals or birds in their home as pets, like cow, this cat, dog, parrot, like that. Okay, so pet क्या होता है, जो pet हमारे जो घर में हम पालतू जानवर को pet कहते हैं. ठीक है, तो जो जैसे कि डॉग, कैट, पैरट, ऐसे जो हम घर में रखता है, हमें मतलब अच्छा लगता है वैसे, तो हम उनको पेट्स कहते हैं. इफ़ यू हैव अ डॉग इन योर होम, इफ़ यू हैव पप्पी, इफ़ यू हैव अ कैट इन योर होम, दैट इज़ योर पेट, वो आपका पेट है. सो आई थॉट आई वुड कीप इट एज अ पेट. मैंने सोचा कि आई वुड कीप, मैं इसको रखूँगा एज अ पेट. जैसे मेरा पेट, जैसे कि मेरा डॉग समझ के मैं रखूँगा या कैट समझ के मैं रखूँगा. तो एक छोटा सा बच्चा है ये, उसने क्या किया, उसने एक स्नो से एक बॉल बनाया और उसने सोचा कि मैं इसको मेरा पेट बना के रखूँगा. एंड लेट इट स्लीप विथ मी, लेट इट मतलब उसको मेरे पास स्लीप मीन्स सोना, सोने भी देंगे उसको. जो ये बॉल को उसने सोचा कि मैं इसको मेरा पेट बना दूंगा और उसको मैं मेरे साथ ही सोने भी दूंगा. आई मेड इट सम पैजामास. आई मेड, मैंने बनाया उसके लिए सम पैजामास, बनाया पैजामा बनाया उसके लिए, क्योंकि जो सोते हुए उसको मतलब जो रखने के, उसको सोते हुए हमें कंफर्टेबल कपड़े पहनाना, पहनते हम खुद पहनते और हमें पहना मतलब जो छोटे बच्चे को और पेट्स को मतलब ऐसे कंफर्टेबल कपड़े पहनाते. तो इस बॉय ने जो उसका पेट डॉग के, पेट बॉल के लिए, डॉग नहीं है सॉरी, पेट डॉग के लिए पैजामा भी बनाया. एंड ए पिल्लो फॉर इट्स हेड, उसका हेड, जो बॉल का हेड पे जो सर रखने के लिए उसने एक छोटा सा पिलो भी बनाया. ठीक है, और देन लास्ट नाइट इट रैन अवे, मतलब जो लास्ट नाइट जो बीता हुआ नाइट जो हो गया, जो मतलब कल का नाइट में वो ran away, वो भाग गया. But first it wet the bed. But लेकिन पहले उसने बेड को wet किया. Wet means गीला कर दिया. मतलब इसका मतलब क्या है, इस poem में क्या हुआ, what is the meaning of this poem? In this poem one boy is there and he made a what ball with snow. Okay, and he thought that he will keep the ball as a
as his pet. And what he did, and he thought like he will sleep, he will let the ball to sleep with him. Uske saath sone bhi denge. Or and he made some pajamas or a pillow also. He made pajamas and pillow. But what happened? Last night it ran away. It ran away. And but before it go, it wet the bed. What is in this poem? There was a boy. This boy made a snowball. उसने एक बॉय था, एक लड़का था छोटा सा, उसने एक स्नोबॉल बनाया. और as perfect as could be, जितना perfect है उतना perfect अच्छा सा एक स्नोबॉल बनाया. फिर उसने सोचा कि मैं ये स्नोबॉल को मेरा पेट जैसे बना के रखूँगा और उसका मेरे साथ भी साथ ही सुला भी देंगे. और उसने उस पेट उस बॉल के लिए पजामास भी बनाया, पिलो भी बनाया. बट लास्ट नाइट रात को क्या हुआ, वो मतलब जो ये स्नो था, ये मतलब जो बर्फ़ था, बर्फ़ तो बहुत जल्दी वो मतलब मेल्ट हो जाता है, वो इसने बॉल बनाया तो लास्ट नाइट को वो उसका स्नोबॉल उसका वो मेल्ट होके निकल गया. बट वो कह रहा है कि जाने से पहले उसका बेड को उसने वो गीला कर दिया, उसने उसको बेड पे लेटा मतलब बेड पे उसके साथ सुला रहा था. बट वो बर्फ़ है, बर्फ़ थोड़ी देर बाद मेल्ट हो जाता है, तो वो चला गया. ओके, दिस इज़ द पोम. ओके, सो व्हाट इज़ योर होमवर्क? यू रीड दिस पोम 2 times. Okay, please read that this poem 2 times. Okay, exercises we will do in our next class. Okay, thank you.